ऑर्डर करें तो आपको माल मिलेगा। ये सिरोही नस्ल का है, सोजत गुजरी है। सिरोही का है, सोजत गुजरी है। ये राजस्थानी खस्सी है। जिस किसान भाई लेना चाहे वो ले सकते हैं। हमारा डेरा चानों में है और मांझी में भी डेरा है। जिस किसान भाई लेना चाहे वो ले सकते हैं। हमारा नंबर है 9555887428। एक दूसरा भी नंबर है 8765795768। माल को आप देखिए, हमारा राजस्थानी खस्सी। एक मिनट देखिए, ये गुजरी नस्ल का है। ये छोटा कान है, गुजरी नस्ल का। ये 1 साल में 80 किलो होता है। देखिए, अब ये 3 महीने का इसका उम्र है, ज़्यादा उम्र भी नहीं है। देखिए, ये गुलाबी नस्ल का है। जो भी किसान भाई लेना चाहे ऑर्डर कर सकते हैं। आपको चानों में मिलेगा। ये देखिए, कोटा है। जो भी किसान भाई चाहे ऑर्डर कर सकते हैं। देखिए भाई, चानों में हमारा राजस्थान बिल्कुल मेन पेट्रोल पंप पे है। चानों में मिश्रा होटल पंजाबी ढाबा। हाँ, जिस भाई को आपको लेना है वो या पेट्रोल पंप पकड़ियों के पास आइएगा और संपर्क कीजिएगा। नंबर इसी पर दिया जाएगा और आप लोग जो नस्ल का आप डिमांड करेंगे उस नस्ल का आपको बकरी मिल जाएगा। तो आप जिस चीज़ का बकरी का शौक़ रखते हैं उस बकरी का नस्ल आपको यहाँ से आपको मिल जाएगा। यहाँ सारा बकरी को दिखा देंगे हम। आप यहाँ से संपर्क कर सकते हैं और ले सकते हैं।